Okay, dear students, let us continue with this chapter 3, Company Final Accounts, today part 2. Balance sheet overview we had in last session, but in detail how to deal with balance sheet and then classification we will do today. Okay, so let us start with some important headings first or topics. I wanted to explain you about this. This is about assets, something very important to understand. First is about current asset. Okay, now the asset shall be classified as a current asset if it satisfies certain criteria. Kaun si criteria hai? When it is expected to release it or it is intended for sale or consumption in a normal operating cycle. 12 mahine ke andar agar koi cheez asset ko utilize ho ja raha hai, then it is known as current asset. Same if it is primary held for the purpose of being traded and if it is expected to release within 12 months, okay, after the reporting date, then that is known as the current. Please see that the process of conversion of cash into raw material, that is conversion of raw material into finished goods, then conversion of finished goods into debtors, and finally conversion of debtors into cash, okay, that is known as operating cycle. We know very well about it. Cash में से हम raw material buy करेंगे, raw material में से finished goods बनाएंगे, finished goods बनाने के बाद जब अगर credit पे sale होते हैं तो debtors होते हैं, फिर debtors में से हमको क्या मिलता है वापस cash. This cycle itself is known as operating cycle. Now, the assets which are other than current assets are classified as non-current assets. We mean to say in short, जो साइकिल के अंदर 12 महीने के अंदर अंदर जो अगर रिलीज हो रहे हो, ऐसे सारे एसेट्स को करंट एसेट एंड मोर देन 12 मंथ्स होंगे ऑफ दिस ऑपरेटिंग साइकिल, देन इट इज नोन एज नॉन करंट एसेट. ऐसे ही लायबिलिटी के बारे में भी जानना बहुत जरूरी है. अ लायबिलिटी शैल बी क्लासिफाइड एज अ करंट इफ सेम मैनर इट इज एक्सपेक्टेड टू सेटल इन द कंपनीज नॉर्मल ऑपरेशन साइकिल. ओके, अगर प्राइमरी हम इसको ट्रेड कर रहे हैं एंड इफ इट इज टू बी सेटल विद इन 12 मंथ्स आफ्टर द रिपोर्टिंग डेट, देन सच लायबिलिटीज आर नोन एज करंट लायबिलिटीज. अदर देन दिस ऑल लायबिलिटीज विल बी नोन एज नॉन करंट लायबिलिटीज. इन शॉर्ट, 12 महीने के अंदर अंदर कोई मैच्योरिटी हो रही है या कोई एसेट्स हमारे जा रहे हैं तो वो करंट. सेम मैनर लायबिलिटी कोई 12 महीने के अंदर सेटल हो रही है तो करंट, अदर देन दैट विल बी नोन एज नॉन करंट. ओके ओके, सो दीज टू टर्म्स आर ऑल्सो क्लियर टू अस. लेट अस गो फॉर डिटेल्स ऑफ बैलेंस शीट. एक बार वापस से रिवाइज कर लेते हैं बैलेंस शीट को. टू मेन हेड्स, फर्स्ट इज इक्विटी एंड लायबिलिटी, सेकेंड ऑफ इट इज नोन एज वेरी नाइसली नोन टू एज एसेट्स. क्या बोलते हैं उसको, सेकेंड को एसेट्स. वेरी सिंपल इट इज, सेकेंड मेन हेड ऑफ इट इज एसेट. नाउ विद इन इक्विटी देर आर थ्री ओके मेन हेड्स, शेयर होल्डर्स फंड, नॉन करंट लायबिलिटी, करंट लायबिलिटी. तो पहले हम शेयर होल्डर फंड के बारे में डिटेलिंग कर रहे हैं. लेट अस अंडरस्टैंड दिस इन डिटेल. शेयर होल्डर्स शेयर कैपिटल, वॉट इज इट, इट विल हैव ऑथोराइज शेयर कैपिटल इज अ ब्लॉक कैपिटल इश्यूड इज सब्सक्राइब है सब्सक्राइब एंड फुली पेड अप शेयर कैपिटल सब्सक्राइब बट नॉट फुली पेड अप शेयर कैपिटल एडजस्टिंग कॉल इन एरियर्स दीज कॉल इन एरियर्स आर टू बी एडजस्टेड ओके इफ इट इज नॉट पेड. सेम मैनर प्रिफरेंस शेयर कैपिटल ऑल्सो विल बी इंक्लूडेड हेयर इन शेयर कैपिटल एंड इफ एनी कॉल इन एरियर्स दैट आर टू बी एडजस्टेड. And on top of it, you will have to even see to it that share forfeiture account also will be appearing here. Okay, call in areas are adjusted here only, whether it is of equity or it is of preference. Even forfeiture share account is shown here in share capital. I hope this one is very important for you to understand. And details, let us continue with the details and go for नेक्स्ट हेडिंग. नेक्स्ट क्या है, दिस वॉज अबाउट शेयर कैपिटल. शेयर कैपिटल के बाद नेक्स्ट क्या था हमारी बैलेंस शीट में, याद है आपको? ओके, सो नेक्स्ट वन इन बैलेंस शीट इफ आई सी और इफ वी प्रेजेंट इट इज रिजर्व्स एंड सरप्लसेस.
Number 2. One we have checked. Now number 2 subheading. Subheading number 2, reserves and surpluses. Let us get details about reserves and surpluses. Okay. कैसे डिटेल आराम से आप समझ सकते हैं. What does it show? See, ये बहुत important अंडरस्टैंड करना यहाँ पे. Surplus means profit. As per the statement of PL, इसमें से जितने भी appropriation of profit है, general reserve है, proposed dividend है, ये यहाँ पे minus होके बाहर जाएगा. Security premium reserve is reflected here. If any provisions of current year are there, that are adjusted from the profit. जनरल रिजर्व में से कोई अप्रोप्रिएशन अगर उसका और ऐड किया है तो प्लस जनरल रिजर्व में, एंड देन टोटल अमाउंट आउटसाइड. कैपिटल रिजर्व, डीआरडी, मतलब डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व, डिविडेंड इक्विलाइजेशन फंड, रिजर्व फंड, वर्कमैन एक्सीडेंट कंपनसेशन फंड, ऑल दिस इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, इवन लॉस एज पर पीएल स्टेटमेंट इज शोन इन अ नेगेटिव अमाउंट हियर. सो इन दिस वे रिजर्व्स और सरप्लसेस से तो हम ऑलरेडी वाकिफ है, ये सारे रिजर्व्स और सरप्लस यहाँ रिफ्लेक्ट होते हैं. प्लीज माइंड टू इट वेरी क्लियरली दिस थिंग दैट इफ एनी अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट इज मेंशन लाइक ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व और प्रपोज डिविडेंड विल बी सब्सट्रैक्टेड फ्रॉम हियर एंड रिफ्लेक्टेड नेट अमाउंट आउटसाइड. सो दिस इज सेकेंड हेड, हेड नंबर 2. Let us move ahead. Subhead number 2 it was. इसके बाद अगर देखें ना तो बैलेंस शीट की कंडीशन देखें तो सेकेंड नॉन करंट एसेट्स लाइबिलिटी चालू हो जाती है. क्या? नॉन करंट लाइबिलिटी. और नॉन करंट लाइबिलिटी में सबसे पहले LOLM को पता है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग, अदर लॉन्ग टर्म बोरोइंग एंड लॉन्ग टर्म प्रोविजंस. लेट अस गो फॉर ऑल थ्री ऑफ देम थ्रू दिस पर्टिकुलर शीट अगेन. सो पहले हम किसको कर रहे हैं? लॉन्ग टर्म बोरोइंग पे फोकस कर रहे हैं. क्या होगा लॉन्ग टर्म? डिबेंचर, देन लॉन्ग टर्म लोन्स एंड एडवांसेस. ओके, लॉन्ग टर्म लोन एंड टर्म लोन. टर्म लोन नॉर्मली इज 10 years और प्लस. बॉन्ड, बॉन्ड और डिबेंचर में डिफरेंस पता है आपको? डिबेंचर डिफरेंस वी हैव इन कॉमर्स ऑल्सो, वी डू इन अकाउंट्स ऑल्सो, वी हैव फोकस ऑन इट. Debentures and bonds are one and the same thing, only they are divided in the amounts. So normally long company goes for bonds if it is huge amount, huge period. Then public deposits 3 to 5 years ka hota hai normally, or 10 years tak bhi jata hai. So in this way long term borrowings debentures, long term loan bole ya usko, bond, public deposit, these all come under long term borrowings. Next, long term liability. Liability पे करना बाकी है. ओके, लॉन्ग टर्म लायबिलिटी, प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स, प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स, दोनों का एडिशनल अमाउंट जो पे करना है हमने रिजर्व करके रखा है. दिस इज अगेन अवर व्हाट? प्लीज पे अटेंशन, इट इज अवर लायबिलिटी, आगे में जाके पे करना है. प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर जब रिडीम होंगे, जब डिबेंचर्स को पे करेंगे पैसा देना पड़ेगा, ऐसे ही प्रेफरेंस शेयर्स को पे करेंगे ये पैसा देना पड़ेगा. सो दिस इज अवर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी. देन लॉन्ग टर्म प्रोविजन कम्स नंबर 5. इनमें आता क्या है? प्रोविडेंट फंड जो एम्प्लॉयज के लिए होता है, ग्रेच्युटी फंड, पेंशन फंड, वर्कर्स प्रॉफिट शेयरिंग फंड, वर्कर्स सेविंग अकाउंट. इन शॉर्ट, प्रोविजन इज एन अमाउंट विच इज केप्ट फॉर द वेलफेयर ऑफ द वर्कर्स, या वर्कर्स से रिलेटेड कोई भी अमाउंट आगे जाके हमको पे करना है वो सब इसमें आता है, लॉन्ग टर्म प्रोविजंस में. ओके, प्रोविडेंट फंड हो, ग्रेच्युटी हो, पेंशन हो, प्रॉफिट शेयरिंग हो, सेविंग अकाउंट हो वर्कर्स का, वर्कर्स एवरीथिंग इज रिफ्लेक्टेड हियर. विद दिस LOL अवर सेकेंड सब हेड इज, सेकेंड हेड इज कंप्लीट. नाउ लास्ट हेड उसका अपन स्टार्ट कर दें, शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स. LOL फिर क्या है? एस्टॉस. फर्स्ट शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स, शॉर्ट टर्म लोन जो लेस देन 12 मंथ्स का लोन हो, सिंपल है, बैंक ओवरड्राफ्ट है, कैश क्रेडिट्स हैं. दिस कॉन्सेप्ट इज ऑल्सो वेरी क्लियर टू यू थ्रू कॉमर्स. बैंक ओवरड्राफ्ट, कैश क्रेडिट एंड शॉर्ट टर्म लोन्स आर इंक्लूडेड अंडर दिस पर्टिकुलर पॉइंट नंबर 6. ओके, नाउ नेक्स्ट इन सीक्वेंस विल कम पॉइंट नंबर 7. What will it will be? Naturally, हमारे जो कैटेगरी थी अगर आप देखें शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स, इसके बाद ट्रेड पेएबल्स. क्या होते हैं ट्रेड पेएबल्स?
एनी आइडिया? मैंने पहले भी आपको बता दिया था, यू मस्ट स्ट्रेस अपॉन इट. ट्रेड पेएबल्स विल इंक्लूड क्रेडिटर्स एंड बिल्स पेएबल. क्या होगा इसमें? क्रेडिटर्स और बिल्स पेएबल. ओके, दिस वे आपका ट्रेड पेएबल्स आ जाएगा. ट्रेड पेएबल्स, आई होप यू आर एबल टू गेट इट. क्रेडिटर्स एंड बिल्स पेएबल कम अंडर दिस कैटेगरी. आगे बढ़े, अदर करंट लायबिलिटी. सो सिंपल, पर याद रखना है आपको, अदर करंट लायबिलिटी वी यूज टू राइट लास्ट इन बैलेंस शीट इन हॉरिजॉन्टल ऑल्सो. आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, प्लीज पे सर्टेन इम्पोर्टेंट अनक्लेम्ड डिविडेंड. आगे जाके कभी भी ले सकते हैं. डिबेंचर एंड प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन पेएबल इन 12 मंथ्स टाइम पीरियड. फिर वेरी इंपॉर्टेंट, कॉल इन एडवांस. कॉल इन एडवांस. आफ्टर दिस, एडवांस रिसीव फ्रॉम द कस्टमर एंड आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स. दिस कम अंडर करंट लायबिलिटीज. एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट, वेरी इंपॉर्टेंट टू फोकस ऑन शॉर्ट टर्म प्रोविजन. प्रोविजन फॉर टैक्स्ड एंड प्रपोज्ड डिविडेंड. इट हैज गॉट वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू प्ले. वी विल शो देम. करंट ईयर्स अगर ये है तो शॉर्ट टर्म प्रोविजन फॉर टैक्स एंड प्रपोज डिविडेंड विल कम हियर. दिस कंप्लीट्स अवर वन पार्ट ऑफ बैलेंस शीट. नाउ गोज एसेट. सेकेंड, एसेट फिक्स एसेट्स, टैंजिबल सबको पता है, लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी, फर्नीचर, व्हीकल्स, टूल्स, लीज होल्ड एसेट. ध्यान रखना ये जो थोड़े डिफरेंट वर्ड्स हैं, टूल्स एंड इक्विपमेंट्स, लीज होल्ड एसेट्स आर टैंजिबल. इनटैंजिबल इफ वी गो टू पैटेंट, गुडविल, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, लाइसेंस, सॉफ्टवेयर. सी हियर, पैटेंट, गुडविल, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट तो याद रहता है, लाइसेंस, सॉफ्टवेयर, फ्रेंचाइज, ऑल आर इनटैंजिबल इन नेचर. ओके, प्लीज पे अटेंशन ऑन दिस ऑल्सो. ओके, लाइसेंस, सॉफ्टवेयर, फ्रेंचाइज. लेट अस मूव ऑन टू पॉइंट नंबर 12. नाउ नेचुरली आफ्टर फिक्स्ड एसेट्स नेक्स्ट पॉइंट कम्स योर, बताओ, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट. ओके, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, प्रोविडेंट फंड इन्वेस्टमेंट, डिबेंचर रिडेम्पशन फंड इन्वेस्टमेंट, शेयर्स ऑफ सब्सिडरी कंपनी, शेयर्स एंड डिबेंचर्स ऑफ अदर कंपनी मोर देन 12, एफडी मोर देन 12 मंथ्स, गवर्नमेंट सिक्योरिटी मोर देन 12 मंथ्स, यूनिट्स ऑफ म्यूचुअल फंड बट मोर देन 12 मंथ्स, देन लॉन्ग टर्म लोन्स एंड एडवांसेस, लोन टू एम्प्लॉय. देखो ये भी लॉन्ग टर्म है, 12 महीने से ज्यादा का हमने दिया है. इवन टेलीफोन डिपॉजिट, कस्टम डिपॉजिट, इलेक्ट्रिसिटी डिपॉजिट. ओके, ऑल दीज आर अवर लोन्स एंड एडवांसेस. देन कम्स द नॉन करंट, मीन्स 12 महीने के अंदर अंदर डिबेंचर डिस्काउंट. कीप इन माइंड, एडवर्टाइजमेंट कैंपेन एक्सपेंडिचर, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ये विद इन 12 मंथ्स दे आर अदर नॉन करंट. ओके, देन करंट इन्वेस्टमेंट्स, शेयर्स एंड डिबेंचर्स ऑफ कंपनी 12 मंथ्स का पीरियड हो, मार्केटेबल सिक्योरिटीज हैं, देन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज 12 मंथ्स, यूटीआई, ऑल दीज इन्वेस्टमेंट्स, बट 12 मंथ्स मैच्योरिटी पीरियड, विद इन 12 मंथ्स मैच्योरिटी पीरियड इज देयर करंट इन्वेस्टमेंट्स. लेट अस चेक नाउ इन्वेंटरीज. इन्वेंटरीज में क्या क्या आएगा? रॉ स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल, सेमी फिनिश गुड्स, फिनिश गुड्स, स्टॉक इन ट्रेड, एनी स्टॉक अलॉन्ग विद स्टॉक. कीप इन माइंड, लूज टूल्स, स्पेयर पार्ट्स, कंज्यूमेबल स्टोर्स एंड गुड्स इन ट्रांजिट, ऑल दीज आर ट्रीटेड एज इन्वेंटरीज. लूज टूल्स, स्पेयर पार्ट्स, कंज्यूमेबल स्टोर्स एंड गुड्स इन ट्रेड, जो भी स्टॉक है सबका सब इन्वेंटरी. आफ्टर दैट कम्स 17 पॉइंटर, 20 पॉइंटर है ना, 17. ट्रेड रिसीवेबल्स, डेप्टर्स एंड बिल्स रिसीवेबल, जैसे ट्रेड पेएबल्स में क्रेडिटर्स एंड बिल्स पेएबल, यहां ट्रेड रिसीवेबल, डेप्टर्स एंड बिल्स रिसीवेबल. कैश इन इक्विवेलेंट, कैश ऑन हैंड, बैंक बैलेंस, चेक्स एंड ड्राफ्ट्स ऑन हैंड, चेक्स एंड ड्राफ्ट्स ऑन हैंड, ऑल आर ट्रीटेड एज कैश इन इक्विवेलेंट. शॉर्ट टर्म लोन्स एंड एडवांसेस, लोन एडवांस टू एनी एम्प्लॉय, एनी वन, बट लेस देन 12 मंथ्स. एडवांस टू एनी सप्लायर फॉर लेस देन 12 मंथ्स. लास्ट करंट एसेट्स, वैसे भी लास्ट में दिखाते थे, याद रखने हैं सिर्फ. अदर करंट एसेट, प्रीपेड एक्सपेंस,
इनकम ड्यू बट नॉट रिसीव्ड, एडवर्टाइजमेंट कैंपेन वो 12 मंथ्स के अंदर वाला करंट है, डिबेंचर डिस्काउंट टू बी रिटर्न ऑफ इन नेक्स्ट 12 मंथ्स, देन डिबेंचर्स एंड डेवलपमेंट चार्ज टू बी रिटर्न ऑफ ड्यूरिंग नेक्स्ट 12 मंथ्स. अगर ये नेक्स्ट 12 मंथ्स है तो करंट एसेट्स में आएंगे, और मोर देन 12 मंथ्स होते हैं तो ये कहां जाते हैं, सीधे के सीधे ये आपको पता है अदर नॉन करंट एसेट में जाते हैं. सो इन दिस वे 12 पॉइंटर बैलेंस शीट नॉलेज वी हैव डन टेकन, वन क्लासिफिकेशन सम वी आर गोइंग टू डू, ओके, एंड देन वी विल कंटिन्यू. ओके, लेट अस सी, दिस इज क्वेश्चन ऑफ योर टेक्स्ट बुक ऑफ क्लासिफिकेशन. ओके, ऐसे नहीं कि वी आर डूइंग समथिंग एक्स्ट्रा. आई विल गिव यू सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन, बट क्वेश्चन नंबर 3, दिस इज क्वेश्चन नंबर 3 ऑफ टेक्स्ट बुक. ओके, ओनली वी हैव टू सी द क्लासिफिकेशन. प्रेजेंटेशन आई एम शोइंग यू पर्टिकुलर्स, बैलेंस शीट का जो मेन हेड है, बैलेंस शीट हेड कौन से है, बैलेंस शीट हेड्स आर टू ओनली, वन एंड टू. वन इज नोन एज इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, एंड सेकेंड वन इज नोन एज एसेट्स. ओके, एंड देन कम्स मेन हेड, देन थर्ड कम्स सब हेड. ओके, मेन हेड एंड देन सब हेड. प्लीज सी टू इट दैट वी आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस क्लासिफिकेशन वेरी nicely. So, see, first item is given to us creditors. Creditors means, पहले वही सोच लो क्या होते हैं creditors, liability. तो equity and liability, balance sheet का head. Current nature का है current liability, and head इसका सब creditors कहाँ आता है? This will be reflected in trade payables. कहाँ? Trade payables. So on we have to move with the all items. If we keep on moving, it will go on like that only. Go for next. Security premium, again equity and liabilities, security premium, but then shareholders fund, it is shareholders fund, equity in, and heading, subhead is reserves and surpluses. Then comes next bond, pata hai na long term wala hai, lekin hai to equity and liability, non-current liability, long term borrowing hai ye borrowing hai, right. Next it comes to goodwill, again equity and liabilities, but goodwill is our, here if you see goodwill is our what, asset. Goodwill kya hai hamara, asset hai. Non-current asset, kaun sa asset, non-current asset, fixed hai, fixed mein bhi kaun sa, intangible, fixed mein bhi kaun sa, intangible. Like this we have to keep on moving with the items, so you have to mention according to the classification of it. Okay, once again, classification में हमने कितने columns बनाने हैं, first particulars, particulars के बाद आप बनाएंगे balance sheet का head, balance sheet के head के बाद बनाएंगे main head के बाद बनाएंगे sub head. Please understand so that you are able to pick up very comfortably. Certain items I will just write and show you also, so that you have a confidence level high. Okay, we have reached up to number 4. See, number 5 is our bank overdraft. See, when you write here number 5, bank OD, item number 5, bank OD. Ab bank OD hamari liability, kaun se side aayega? It will come balance sheet head, equity and liability side, of course. Okay, and it is a current nature. Kaisi liability hai hamari ye? Current nature ki liability hai. Main head jo iska aayega, that we have seen, it is a current liability. Current liability. And within current liability, agar aapko yaad aata hai, to it is short term borrowing. Short term borrowing. So this way you have to present. Then next item in your textbook is given, number 6 पे आपको दिया है bills receivable. याद आया ना सबको, trade में हमने दिखाया था, उल्टा भी जा सकते हैं, लेकिन bills receivable business की asset है, asset होगा इसका balance sheet का head, और ये naturally current nature का है, तो यहाँ पे लिखेंगे आप current asset. क्या है इसको, क्या बोलते हैं, current asset of business it is. Now current asset के अंदर का जो head है, sub head, ये आता है ट्रेड रिसीवेबल्स. कहां दिखाई देता है इसको, कहां लिखते हैं अपन, ट्रेड रिसीवेबल्स. सेम मैनर गोज नंबर 7,
इक्विटी शेयर कैपिटल। अब इन्होंने इक्विटी शेयर कैपिटल के लिए हेड कौन सा यूज होगा इक्विटी शेयर कैपिटल में? सो सिंपल इट इज इक्विटी एंड लायबिलिटी साइड पे ही आएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। इक्विटी शेयर एंड विच विल कम अंडर मेन शेयर होल्डर्स, शेयर होल्डर्स फंड। आपको पूरी बैलेंस शीट आएगी तो ही आप क्लासिफिकेशन करेंगे एंड वो सब हेड इट इज शेयर कैपिटल। इसमें दो ही है, शेयर कैपिटल रिजर्व्स एंड सरप्लसेस। देन वी गो फॉर नंबर एट। नंबर एट अगेन इट इज कॉपी राइट। सो सिंपल इट इज कॉपी राइट। अगर हमको सबको याद है दैट इज अवर इनटेंजिबल एसेट, तो कितना सिंपल हो जाता है। उसका नेचर जान ले तो बहुत ईजी हो जाता है। एसेट है वो भी, एसेट भी किस नेचर का है? नॉन करंट नेचर का है। नॉन करंट एसेट क्योंकि है ही दो तो उसमें एड नॉन करंट एसेट है ये हमारा कॉपी राइट। और नॉट ओनली दैट मच नॉन करंट बट फिक्स्ड नेचर ऑफ इट इज फिक्स्ड एसेट। फिक्स्ड एसेट में भी कैसा? इनटेंजिबल इन नेचर, नेचर इनटेंजिबल। दो है ना, टेंजिबल इनटेंजिबल। देन नंबर नाइन, डिबेंचर डिस्काउंट बट टू बी रिटर्न ऑफ ड्यूरिंग नेक्स्ट ईयर लिखा है। डिबेंचर डिस्काउंट एंड नेक्स्ट ईयर में ये राइट ऑफ हो जाएगा। देखो है तो ये हमारा एसेट, नेक्स्ट ईयर हम इसको राइट ऑफ कर देंगे, पर तो कौन से नेचर का हुआ? करंट, तो लिखेंगे करंट एसेट। बस नेचर जानो, एसेट पर 12 मंथ्स है इसलिए करंट, एंड इट कम्स अंडर हेडिंग अदर करंट एसेट्स। इट कम्स अंडर हेडिंग अदर करंट एसेट्स। देन वी गो टू नंबर 10। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, अपन ने डिस्कस भी किया, कॉल इन एडवांस। हेडिंग तो पता है हमको, इक्विटी एंड लायबिलिटी बैलेंस शीट में, ओके। बट दिस कम्स अंडर वेरी, प्लीज अगेन, इट इज अ करंट लायबिलिटी, कॉल इन एडवांस, आगे जाके एडजस्ट कर देना है। इट कम्स अंडर हेडिंग अदर करंट लायबिलिटीज, अदर करंट लायबिलिटीज। आई होप आई एम वेरी क्लियर टू यू। नंबर 11, सो सिंपल, कैश एसेट है तो हेड क्या होगा बैलेंस शीट का? एसेट। मेन हेड इसका कौन सा होगा? करंट एसेट, नेचुरली करंट एसेट। उसमें भी किस में आता है? कैश एंड कैश इक्विवेलेंस, कैश एंड कैश इक्विवेलेंस। नंबर 12, अगेन इन द टेक्स्ट बुक इज गिवन प्रोविडेंट फंड। प्रोविडेंट फंड अगेन वेरी इजीली यू कैन मार्क इक्विटी एंड लायबिलिटी इज अवर साइड। देन वी गो फॉर हियर, इट इज व्हाट सॉर्ट ऑफ लायबिलिटी? नॉन करंट लायबिलिटी। प्रोविडेंट फंड रिटायरमेंट पे होता है, आपको सिर्फ नॉलेज होना चाहिए। इसको बोलेंगे लॉन्ग टर्म प्रोविजन, प्रोविजन है बट लॉन्ग टर्म, ओके। देन नेक्स्ट आइटम इज गिवन टू यू, इट इज डिबेंचर्स, डिबेंचर्स। एंड देन हेड तो वही आएगा, इक्विटी एंड लायबिलिटी है। डिबेंचर भी नॉन करंट लायबिलिटी है हमारी, लेकिन ये बोरोइंग है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग, इसको बोलेंगे बोरोइंग। ये बिजनेस का प्रोविजन नहीं है, पैसा हमने बोरो किया हुआ है। नेक्स्ट ट्रेडमार्क, फिर से रिपीट हुआ है ये तो, गुडविल कॉपीराइट के जैसा। ट्रेडमार्क एसेट है, वो भी कैसा? नॉन करंट एसेट बट कौन सा? फिक्स्ड एसेट। एंड विच नेचर? इनटेंजिबल, इनटेंजिबल। सो सिंपल इट इज, इफ यू हैव आइडिया अबाउट थिंग्स। हमने याद किया लूज टूल्स, लूज टूल्स भी हम एसेट ही बोलते हैं, लेकिन कैसा एसेट है लूज टूल? करंट एसेट, इधर उधर बिखरे पड़े थे। और इसमें किस में हेड में आते हैं? इन्वेंटोरीज। किधर आएगा? इन्वेंटोरीज, राइट। वी गो फॉर नंबर 16। नाउ 16 में है लोन, लेकिन ब्रैकेट में बोला है नेक्स्ट ईयर में पे कर देंगे, पेएबल इन नेक्स्ट ईयर। नेक्स्ट ईयर में पे करना है आपको, रीपेएबल, हमको पे बैक होगा। तो ये हेड तो क्लियर है, रीपेएबल हमको पे करना है, लायबिलिटी है हमारी, लेकिन नेक्स्ट ईयर है इसलिए कौन सी लायबिलिटी होगी? ये करंट लायबिलिटी होगी ड्यूरिंग नेक्स्ट ईयर। और इसको लिखते हैं शॉर्ट टर्म बोरोइंग, ओके, शॉर्ट
term borrowing. Next, number 17, bills payable. Bills payable. Again, heading तो यही है और nature भी इसका current है, current liabilities. But then they are known as trade payables. कौन सा subhead होता है? Trade payable is the subhead. Okay. Next, number 18, general reserve. अगर reserve है तो so simple. It comes under the heading here shareholders fund. Simple है ना? Shareholders fund. And it comes for reserves and surpluses. Reserves and surpluses. So on. Number 19, public deposit. देखो आपने डिटेल समझा तो क्लासिफिकेशन में कुछ है ही नहीं. अगेन इक्विटी एंड लायबिलिटी, लेकिन पब्लिक डिपॉजिट पैसा हमने बोरो किया है लॉन्ग टर्म के लिए. नॉन करंट लायबिलिटी वो भी हमने बोरो किया है तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स. नेचर क्लेरिफाइज वेरी इजी. एक और कर लेते हैं नंबर 20. नंबर 20 इज पैटेंट. पैटेंट क्या है? वापस ये है नॉन करंट एसेट. दैट ऑल्सो here patents are fixed assets and which nature? Intangible in nature. Still 10 more are there. Okay. So, let us check it out. Patent ke baad kaun sa hayega? Patent se pehle debtor hai actually. To yahan pe ye number 21 ho jayega. 20 ho jayega aapka debtors. Simple hai. Debtors kya hai business ke? Wo bhi assets hi hain. Aur kaise assets hain? Current assets hain. Debtors. और आते कहां पे हैं वो तो आपको पता ही है. ट्रेड पे रिसीवेबल्स में आते हैं. ट्रेड्स रिसीवेबल हेड के अंदर आते हैं. 22 पे हमारा है कॉल इन अरियर्स. सी अगेन इट इज इंपॉर्टेंट. इक्विटी एंड लायबिलिटी. इक्विटी एंड लायबिलिटी कॉल इन अरियर्स. क्योंकि हम माइनस करते हैं शेयर होल्डर्स में से तो शेयर कैपिटल में शेयर होल्डर फर्म डिडक्टेड फ्रॉम शेयर कैपिटल. ओके deducted from share capital. Okay, let us continue with some more given in the question. Next is coming up debenture redemption fund. Okay, asset hai, non-current nature ka non-current investment. Stores and spare parts, asset, current asset, inventory. License, asset, non-current asset, fixed asset and intangible. Then closing stock, inventory है, current asset, asset. Bank balance, cash and other equivalents, current asset, asset. Surplus as per PL, again equity and liability, shareholders, reserves and surpluses. Deposit in an electric company, asset, non-current asset, long-term loan and advance. Then premium on redemption of preference shares, again equity and liability, non-current liability, other long-term liabilities heading के अंदर. So this way, this one sum we have done today. Okay, I have done with you question number 3 just to understand balance sheet. What you will do now, dear? All of you need to do homework with similar questions. That is 1, 2, 3. These three illustrations are available to you in your textbook. Textbook illustration number 1. Illustration number 2, illustration number 3. These all three represent the classification of balance sheet. Okay, whereby first illustration of balance sheet begins from page number 133. This is on page number 133 of your textbook. Please do practice of illustration 1. Then illustration 2 is on 134. And illustration 3 is also on page number 134. ये practice करेंगे. हमने जैसा अभी सम किए वैसे किए. We'll continue with balance sheet complete format, complete question tomorrow. Next lecture, third part. Okay? Thank you.